दोस्तों आपके सामने फिर एक न्यू वीडियो लेकर आया हूँ दोस्तों। ये होंडा शाइन BS6 हमारे पास आया है दोस्तों। इसका साउंड हो रहा है, इंजन से साउंड हो रहा है, इसका टाइमिंग चेंज साउंड हो रहा है या टेपिट साउंड हो रहा है दोस्तों। बताते हैं इसी वीडियो पर, लास्ट एंड तक बने रहिए दोस्तों। देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पर चाबी ऑन कर लिया है। अब स्टार्ट मार के आपको दिखाते हैं साउंड थोड़ा दोस्तों ध्यान से सुनिएगा। देखिए दोस्तों, साउंड सुन सकते हैं ना दोस्तों। चलिए दोस्तों, इस साउंड को बंद करके आपको दिखाना है। देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पर मैग्नेट कवर तो खोल दिया है, अब टॉप कवर खोलना है। देखिए दोस्तों, ये टॉप कवर का 2 बोल्ट खोलना है दोस्तों। हमने यहाँ पर टॉप कवर निकाल दिया है। अब यहाँ देख रहे हैं, देखिए दोस्तों, ये रोकर का बोल्ट टूट गया है, देख सकते हैं ना। देखिए दोस्तों, कितना जोर साउंड हो रहा है, देखिए देख सकते हैं ना। देखिए दोस्तों, रोकर का बोल्ट टूट गया है, तो इसीलिए ही प्रॉब्लम हो रहा है। चलिए दोस्तों, हम रोकर लगाते हैं, लगाकर आपको साउंड दिखाते हैं, साउंड हमारा प्रॉब्लम सेट आउट हुआ है या नहीं। दोस्तों, हम रोकर लाते हैं, रोकर ला के लगाने के बाद आपको साउंड लेस होएगा तो आपको दोस्तों दिखाएंगे इसी वीडियो पर। हमारी लास्ट एंड तक बने रहिएगा दोस्तों हमेशा। देखिए दोस्तों, हमने अभी रोकर ले आए हैं। अब यहाँ टाइमिंग स्पॉकेट को खोलना है। टाइमिंग स्पॉकेट का हमने बोल्ट खोल दिए हैं। अब यहाँ पर टाइमिंग स्पॉकेट निकालना है और कुछ खोलने की जरूरत। देखिए दोस्तों, ये 4 बोल्ट नॉट खोल देना है। 4 नॉट खोल देने से अब यहीं से रोकर लग जाएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, इसका स्टॉर कैसे निकालते हैं। देखिए दोस्तों, स्टॉर खोलने के लिए पूरा टाँकी उतारना पड़ा है। देखिए दोस्तों, हम अभी स्टॉर निकाल रहे हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ स्टॉर निकाल चुके हैं। यहाँ देखिए दोस्तों, 8 नंबर बोल्ट खोलने के बाद अब उस तरफ से वायरिंग स्क्रूड्राइवर ठेल देना है। देखिए दोस्तों, यहाँ रोकर निकाल रहे हैं। देखिए दोस्तों, रोकर का बेरिंग टूट चुका है। देखिए, दिखा रहे हैं आपको। देखिए दोस्तों, इसका प्रॉब्लम क्या है हम दिखाते हैं अभी। देखिए दोस्तों, दिखाते हैं। देखिए ये वाला देखिए, ये कितना चाल है। यहाँ देखिए बेरिंग कितना चाल है, दिखाते हैं। देख सकते हैं ना, बेरिंग कितना चाल हुआ है, टूट चुका है। इसी वजह से बेरिंग पूरा चाल हो गया है। ठीक है, उस बेरिंग को दिखाते हैं। न्यू जो रोकर है उसका बेरिंग दिखाते हैं। देखिए पूरा फिट है। देखिए दोस्तों, हम रोकर फिट करते हैं, करने के बाद आपको साउंड सुनाते हैं। देखिए दोस्तों, हमने रोकर भी फिट कर दिया है, टाइमिंग स्पॉकेट भी लगा दिया है। 12 नंबर बोल्टों को अब टाइट मारना है। देखिए दोस्तों, हमने सारा फिट कर दिया है। अब इसका साउंड सुनाएंगे टॉप कवर लगाने के बाद। देखिए दोस्तों, साउंड हम सुना रहे हैं। देखिए दोस्तों, हम टॉप कवर का बोल्टों को टाइट मारते हैं। 10 नंबर 2 बोल्ट को टाइट मार देने के बाद आपको साउंड सुनाते हैं। ठीक है। देखिए दोस्तों, हम अब साउंड सुना रहे हैं आपको। देखिए दोस्तों, साउंड पूरा जेन्युइन हो चुका है, पूरा ओरिजिनल साउंड है। वीडियो जब अच्छी लगे तो दोस्तों लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन कॉल पर सेट कर रखिएगा।